बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एतवार शब बरात की रात एक सूरत का ख़ास वजीफ़ा कर लो हर हाजत पूरी हो जाएगी आज की रात करोड़ भी मांगोगे तो आपको ज़रूर मिलेगा नजरिन कराम आज बरकत की रात है आज मांगने की रात है रब करीम से जो मांगोगे आज वो मिल जाएगा मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी अल्लाह वालो छब्बे बरात की ये रात साल में एक बार आती है आज की रात रब से मांगने की रात है आज की रात तमाम इंसानों का हर चीज का नसीब और मुकद्दर लिख दिया जाता है जिससे जो कुछ और जितना मिलना है आज की रात वो उसको अता कर दिया जाता है आज की रात अगर आप ये एक सूरत मेरे बताए गए अमल के मुताबिक दो मिनट लगा कर ये वजीफा कर लोगे ताला आप काबा से फिर जो भी मांगोगे वो आपको मिल जाएगा आज की रात कायनात के ख़जाने लूटने का टाइम है आज की रात एक एक लम्हा कीमती है इसको लूट लो अल्लाह ताला ने आज अपनी रहमत बखेरनी है उसको लूट लो आज की हर घड़ी मकबूलियत की घड़ी है हर लम्हा एक एक मिनट रहमतों और बरकतों का है आज कोई तंग दस्त है कोई फ़कीर है कोई परेशान है कर्जदार है बीवी शोहर से परेशान है या शोहर बीवी से परेशान है कोई अपनी पसंद की शादी चाहता है कोई घर चाहता है कोई गाड़ी चाहता है तो आज का ये अमल कर लो जरा परेशान है अगर आपको लगता है कि आपने बहुत से गुनाह कर लिए हैं तो आज की रात अल्लाह ताला से अपने गुनाह बख्शवा लो आपकी तमाम हजात आपकी तमाम मुश्किल आज हल हो जाएंगी आपके तमाम बिगड़े काम आज संवर जाएंगे, आज आपको दौलत के पहाड़ मिल जाएंगे बस एक सूरत का ख़ास वजीफा कर लो प्यारे दोस्तों भाइयों और बहनों मैं आज आपको हर चीज़ वजीफे का एक एक लफ्स अच्छे तरीके से समझाऊँगा ताकि आज की रात शब्ब बरात की रात है और वजीफ़ा समझने में आपको कोई गलत फहमी ना हो सके कोई गलती ना हो इसलिए आपको मैं वजीफा आसान और अच्छे तरीके से समझाऊँगा आज की रात वो खुशकस्मत ही लोग होंगे जो ये छोटा सा छोटा वजीफ़ा एक मरतबा अच्छे तरीके से कर लेगा ये एक वजीफ़ा करने से आपकी किस्मत बदल जाएगी आपका नसीब खुल जाएगा एक बार आपने मेरे कहने पर आज की रात बरात की रात ये वजीफ़ा ज़रूर करना है इन शाह फिर आप जितनी भी तादाद में दुआएं मांगोगे वो आपकी पूरी होती जाएंगी लेकिन शर्त यह है कि आपने वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीक़े के मुताबिक करना है नाजरीन जब आप वजीफा मेरे बताए गए तरीक़े के मुताबिक अच्छे तरीके से करेंगे इन ताला, ताला आपको इसका अजर भी ज़रूर अता फरमाएगा प्यारी बहनों और भाइयों आप बेशुमार वाइफ़ कर कर के थक गए होंगे आप लोगों ने इतने अमल किए होंगे लेकिन आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ होगा तो आज की रात शब बरात की रात सिर्फ आपने ये एक सूरत का वजीफ़ा पढ़ लेना है इसके साथ ही पढ़ते साथ ही आपकी हर मुश्किल दूर हो जाएगी आपकी तमाम हजात पूरी हो जाएंगी नाजरीन वीडियो को लंबा नहीं करते इसलिए चलते हैं अब वजीफ़े की तरफ यहाँ से अब आपने वीडियो को स्किप नहीं करना वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं लगेगी तो वजीफ़े का तरीका यह है कि सबसे पहले आपने बवज़ु हो जाना है वजू वजीफ़े का हिस्सा है इसके बाद आपने किसी भी नमाज के बाद जहर के बाद कर लें असर के बाद कर लें मगरब के बाद कर लें इशा के बाद कर लें लेकिन अगर आप नमाज नहीं भी पढ़ रहे नमाज का टाइम नहीं है तो आप किसी भी वक्त सुबह से लेकर रात बारह बजे तक किसी भी वक्त में ये वजीफ़ा कर सकते हैं वजीफा शुरू करने से पहले आपने एक मरतबा द्रुद इब्राहिमी पढ़ना है ध्रुद इब्राहिमी वो है जो हम नमाज में पढ़ते हैं अगर आपको ज़बानी याद नहीं है तो किसी से देख कर या किसी जगह से या किसी नमाज वग़ैरह से देख कर आप इसको पढ़ लें ये वजीफ़े का लाजमी हिस्सा है इसको आपने एक मरतबा लाजमी पढ़ना है नाजरीन ये ध्रुद पाक पढ़ने के बाद आपने अल्लाह तला का एक शफाती नाम है या करीम या करीमो या करीमो इसको आपने हाथ की उंगलियों पर ग्यारह मरतबा पढ़ना है ये ग्यारह मरतबा पढ़ने के बाद आपने क़ुर पाक की एक ऐसी सूरत जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की गई है और ये कुरान पाक की सबसे प्यारी और सबसे पहली सूरत सूरत फ़ात है नजरन कराम सूरत फ़ात तो हम नमाज में भी पढ़ते हैं और अगर आपको यह ज़बानी याद नहीं तो आप देख कर पढ़ लें मैं उम्मीद करता हूँ ये सबको ज़बानी याद होगी इसलिए आपने इस प्यारी सूरत को क़ुरान पाक की इस सूरत को सूरत फातिहा को आपने सात मरतबा हाथ की उंगलियों पर पढ़ना है सूरत फातिहा को सात मरतबा पढ़ने के बाद आपने एक मरतबा या रहमानो या करीम हो यह पढ़ना है और आखिर में फिर आपने एक मरतबा जो दरुद इब्राहिमी शुरू में पढ़ा था वही दरुद इब्राहिमी आपने एक बार आखिर में पढ़ना है और ये आपका वजीफ़ा मुकम्मल हो गया नाजरीन वजीफ़ा इतना सा है वजीफ़ा मुकम्मल होने के बाद अभी काम मुकम्मल नहीं हुआ अभी सिर्फ़ वजीफ़ा मुकम्मल हुआ है इसके बाद आपने क्या करना है नाजरीन इसके बाद आपने सूरत कोसर पढ़नी है सूरत कोसर को आपने तीन बार पढ़ना है और सूरत कोसर पढ़ने के फ़ौर बाद आपने सजदे में चले जाना है सजदे में जाकर आपने सबसे पहले अपने मसले की अपनी हाजत की अपनी मुश्किल की जो भी आपका मसला है आप प्यार की शादी करना चाहते हैं आप कारोबार में बरकत चाहते हैं आप दौलत चाहते हैं तो इसकी आपने नियत कर लेनी है नियत करने के बाद आपने अल्लाह ताला से रो रो कर गिड़ कर शब बरात का वास्ता देकर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर अल्लाह ताला को तमाम अम्बिया कराम का वास्ता देकर आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है और आपने रोना है अल्लाह के आगे आजज दिखानी है अल्लाह से कहना है कि या अल्लाह मैं आजज़ बंदा तेरे से नहीं मांगूंगा तो किस से आपने अल्लाह के सामने अपनी हाजत अपनी मुश्किल रख देनी है और इसके बाद आपने क्या करना है इसके बाद आपने तीन मरतबा फिर सूरत कोसर पढ़नी है ये करने के बाद नाजरीन आपने उठ जाना है और फिर आपने तीन मरतबा अपने जिसम में फूंक मारनी है तीन मरतबा फूंक मारने के बाद आपने शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठाकर अल्लाह ताला से अपनी हाजत बयान कर देनी है नाजरीन सिर्फ़ इतना करना है इनशाला ये चीज़ मुकम्मल होने के बाद ये वजीफा मुकम्मल होने के बाद आप खुद देखेंगे कि शब बरात ही से आपकी किस्मत बदल जाएगी आपके हालात ठीक होना शुरू हो जाएंगे इन शाह ताली नाज्रीन शब बरात की रात इबादत ज़रूर कीजिएगा इस वजीफे को झूठा मत समझिएगा इन शीफ़ा करने के बाद आप ख़ुद मुझे दुआएँ दोगे वजीफ़ा करते वक्त आपने एक बात जहन में रखनी है कि आपने अल्लाह ताला पर कामल यकीन रखना है जब तक आपका यकीन अल्लाह ताला पर कामल नहीं होगा कोई भी वजीफ़ा आपका अमल नहीं करता कामल यकीन का मतलब ये है कि आपने जो वजीफ़ा करना है उस पर भरोसा रखना है कि अल्लाह ताला इस वजीफे के सदके अल्लाह ताला प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके आपकी हाजत पूरी करेगा आपकी मुश्किल दूर फ़रमाएगा नाजरीन ये वजीफ़ा बहुत मुजर्रब वजीफा है इसको ज़रूर कीजिएगा इस वजीफ़े को ख़ुद भी कीजिए अपने दोस्तों बहनों भाइयों और रिश्तेदारों में भी शेयर कीजिए ताकि वो भी आज शब बरात की रात इस वजीफ़े से फ़ायदा हासिल कर सकें नाजरीन मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो के साथ तब तक अपना और अपने प्यारों का ख़याल रखिएगा कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय से ज़रूर आगा कीजिएगा अल्लाह हाफ़